ये ले साली गरीब भिखारी, पता नहीं कहाँ से आ जाते हैं। तू साली गरीब यहाँ पर ऐसे सोई है जैसे ये जगह तेरे बाप की है। जल्दी निकल यहाँ से भिखारी। अरे भाई आप मुझे गाली क्यों दे रहे हैं? अबे गरीब, ये जगह क्या तेरे सोने के लिए बनाई है? जल्दी निकल भिखारी, नहीं तो दूंगा एक फटका। रामलाल क्या हो रहा है यहाँ पर? अरे मैडम देखो, ये गरीब लड़की हमारे गार्डन में सोई थी। मुझे तो ये चोर लगती है। इस गरीब भिखारी को जल्दी निकालो यहाँ से। अरे मैडम जी मैं कोई चोर नहीं हूँ, मैं तो एक गरीब यूट्यूबर हूँ और मैं यहाँ पर बस वीडियो बनाने आई थी। ओ अब तुम गरीब लोग भी वीडियो बनाने लगे। गरीब भिखारी लड़की देखना, तुम गरीब लोगों की वीडियो को कोई लाइक नहीं करेगा। दोस्तों अमीर घमंडी लोगों की वीडियो को तो सब लाइक करते हैं, आज मेरे जैसे गरीब की वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में ये दिल लगा देना।